तोरा याद में अखिया रोई जब शादी तोहर होई मर जाई छोड़ के जाइबू। आप लोग सुन रहे थे, क्या हुआ यहाँ पे? कुछ हुआ भी? हाँ तय गल है। क्या हुआ? दूसरे फीलिंग हुआ। फीलिंग आने लगा आपको भी आया? किस तरह का फीलिंग है? नॉर्मल के माल के याद आई। माल के याद केहू दुनिया में नहीं खे तोहरा सिवा हो, प्यार में नहीं खी गोरी हम बेवफा हो। लड़कियों ने आपका दिल तोड़ा है? एक भी नहीं। तो फिर उदास का है? उदास है इसलिए कि मतलब अभी तक कोई मिला नहीं है, लेकिन ऐसा सॉन्ग आएंगे सैड सॉन्ग में तो कोई मिल जाएगा। अच्छा अच्छा। हाँ, इसके लिए। ओहो, हमारे साथ एक भैया हैं, अब इतना बेवफा सॉन्ग ही गाते हैं कि आज तक बेवफा सॉन्ग में जो है ये पवन सिंह को भी फेल कर दिए, इतना ज्यादा वायरल हो गए हैं। अब क्या राज है इस दिल के पीछे, कितना घात है ये जानने का प्रयास करते हैं। कितने लड़कियों ने आपका दिल तोड़ा है? एक भी नहीं। हाँ? एक भी नहीं। तो फिर उदास का है? उदास है इसलिए कि मतलब अभी तक कोई मिला नहीं है, लेकिन ऐसा सॉन्ग आएंगे सैड सॉन्ग में तो कोई मिल जाएगा। अच्छा अच्छा। हाँ, इसके लिए। ओहो, तो मतलब क्या रीजन है इतना सैड सॉन्ग गा के आप वायरल क्यों हुए? और आप मतलब कि लोग रोमांटिक सॉन्ग गाता है, आप सैड सॉन्ग ही गाते हैं। देखिए, एक मेरा राज है, जो ये गाना मेरा वायरल चल रहा है ना, ये गाना मेरा राइटर जी लिखे थे। हाँ। वो राइटर जी लव सब करते थे, समझे? अच्छा, अच्छा। तो उनको लड़की धोखा दे दिए। तो वो ठान लिए कि नहीं कि मैं ऐसा सैड सॉन्ग लिखूंगा ना कि मतलब जो धोखा देती है उसको पता चल जाए कि धोखा देना कितना खराब बात है। जी। अच्छा, तो मतलब अपने राइटर साहब का फीलिंग्स आपने जो है अपने दिल के अंदर ला के और वो बयां किया पब्लिक के बीच। तो राइटर जी है ना, वो मेरा भाई है। अच्छा। तो भाई जी का दर्द थोड़ा देखा नहीं जा मतलब दिल सका। उनका जान आपका। आहा, हे प्रभु। तो एक बार वो जो है आप अपना बयां कर दीजिए। जी, बयां करेंगे कि तोरा याद में अखिया रोई जब शादी तोहर होई माना तू बात ये गोरी ना रही अपन कोई रे मर जाई छोड़ के जाइबू हो मरल मुँह अमर पैबू हो। ये गाना है जी। गाते गाते रो देते हैं। हाँ, बहुत ज्यादा। आहा। अब आप लोग सुन रहे थे, क्या हुआ यहाँ पे? कुछ हुआ भी? हाँ तय गल है। क्या हुआ? दूसरे फीलिंग हुआ। फीलिंग आने लगा आपको भी आया? किस तरह का फीलिंग है? नॉर्मल के माल के याद आई। माल का याद आ गया। क्या बात है, युवा को आप एकदम दीवाना बना दिए। देखिए एक बार दिखा दीजिए भैया। मतलब सारे जो दिल फेंक युवा है आजकल के, जिनका दिल टूटा हुआ है, आपके गानों को सुन के जो अपने दिल को तसल्ली कर रहे हैं। जी जी, इन्हीं लोग से सीखे हुए काल की इन लोग का ज्यादा काफी दिल टूटता था इस ना। उम्र में ज्यादा टूटता हाँ, है। ज्यादा टूट जाता है। अच्छा। आज थोड़ा नाजुक सा दिल रहता है। और कोई थोड़ा हल्का भी प्रहार कर देता तो चकनाचूर हो इसको जाता है। संभालने के लिए आप आए। हाँ। अच्छा, तो दो चार बार बयां कर दीजिए, बेचारा को और थोड़ा मरहम लगा दीजिए। हाँ। अरे तू हाउ बचपन के प्यार हो, तू हाउ जीवन हो, अरे आस बतोहर बना बदुलहा आ तू हमारा दुल्हन हो ना जइह तू ठुकरा के क्या बात। जिंदगी में हमारा आके रे मर जाई छोड़ के जाइबू हो मरल मुँह हमारा पैबू हो। वाह। जी। अच्छा, एक पवन सिंह का गाना भी आप काफी वायरल हो रहा है, वो गाइए थोड़ा। जी, वो गाना है केहू दुनिया में नहीं खे तोहरा सिवा हो, वाह। तोहरा सिवा प्यार में नहीं खी गोरी हम बेवफा हो हम बेवफा। चाहे बतिया तू माना चाहे मत माना हो मत माना हो, प्यार में नहीं खी गोरी हम बेवफा हो हम बेवफा।